दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल और कंज्यूमर हेल्थ में। और आज हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यूज़ करेंगे सैनसुई एयर कंडीशनिंग का 5 स्टार मॉडल। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है सैनसुई का 5 स्टार मॉडल का एयर कंडीशनिंग यूनिट। ये इंडोर यूनिट है। जैसा कि बॉक्स को हमने ओपन किया है तो इसमें एक ड्रेन पाइप है और एक इंडोर यूनिट दिया गया है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। उन्होंने फ्रंट पे इंडोर के इस पे ब्रांडिंग की है सैनसुई की है। डिजिटल डिस्प्ले साइड में दिया है। डिजिटल डिस्प्ले लाइक लुक वाइज एसी काफ़ी अच्छा है, इसमें कोई इशू नहीं है। अगर आप रूम में लगाते हैं तो इसका लुक ओवरऑल अच्छा है। रेटिंग है इसकी 5 स्टार एंड ER ने इसको 3.51 रेटिंग दिया है। कूलिंग कैपेसिटी इज़ 5200 वाट and the energy consumption is 1400 watt. So the efficiency is good, like electricity consumption is also good and ER ने energy efficiency ratio जो कि 3.51 है, जो कि काफ़ी अच्छा है। हीट पंप इसमें नहीं है और वेरिएबल कंप्रेसर स्पीड नहीं है, जो कि ओनली इन्वर्टर में होती है। ये 5 स्टार मॉडल है। ये इसका डिजिटल डिस्प्ले जैसा कि आप देख रहे हैं। ओवरऑल लुक ये इसी का अच्छा है और इसकी कॉस्ट समथिंग 25,000 में आपको मिल जाता है ये वेरिएंट। हाँ, अगर हम इसकी एवोपरेटिव कॉइल्स के बारे में बात करें तो इसमें इन्होंने ब्लू फिन्स अवेलेबल दिए हैं, बट इसकी जो कॉइल्स हैं वो कॉपर नहीं है, वो एल्युमिनियम है। इस वेरिएंट में आपको कॉपर कॉल नहीं मिलेगा और कोई भी इस वेरिएंट में इस कॉपर कॉल प्रोवाइड नहीं करता है। तो ओवरऑल मतलब 25,000 रुपये में ये एसी काफ़ी अच्छा है अगर हम पैसे की बात करें। और हम चलते हैं आउटडोर यूनिट की तरफ। आउटडोर यूनिट इसका जो साइज़ है वो नॉर्मल एसीज की तरह छोटा है। जब हम बॉक्स ओपन करते हैं तो हमको मिलता है एक सैनसुई का एक 1.5 टन का जो एसी है, लेकिन आउटडोर यूनिट का जो साइज़ है नॉर्मल एसी से कम है। इस पे भी इन्होंने अपना सैनसुई का ब्रांडिंग किया है। अब हम बात करते हैं इसकी कंडेंसिंग कॉइल्स के बारे में। तो कंडेंसिंग कॉइल्स इसमें फुल एल्युमिनियम कॉइल्स दी हैं और जो मेनली जो बेस्ट एसीज हैं उनमें 100% कॉपर कॉइल्स दी जाती हैं, बट कॉस्ट के वेरिएंट के लिए इन्होंने एल्युमिनियम कॉइल्स दी है। बाकी कोई इशू नहीं है। अगर हम रिमोट की बात करते हैं तो रिमोट यूज करने में काफ़ी नॉर्मल है। अबाउट्स मोड है, टर्बो मोड है, LED डिस्प्ले ऑन ऑफ का बटन भी है, टेम्परेचर अप डाउन का है। और नॉर्मली तो आप ये एसी 25,000 में ख़रीद सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से भी। थैंक यू। ये वीडियो में हम बात करेंगे डेकन एयर कंडीशनिंग के रिव्यू के बारे में। सो प्लीज़ डोंट स्किप टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड थैंक्स अ लॉट फॉर विजिट। थैंक यू।